हमारी डिमांड यही है कि डॉक्टर प्रवीण सोनी को तुरंत रिहा किया जाए, जल्द से जल्द रिहा किया जाए। बिल्कुल गलत है भैया, हमारे चिकित्सक को तो बिना सोचे समझे तुरंत गिरफ्तार कर लिया गया, ना कोई कमेटी बैठी, ना उस पर कोई पूछताछ हुई और उनको गिरफ्तार कर लिया। उनको भी सस्पेंड किया गया है, चिकित्सक को भी सस्पेंड किया गया है और बाकी लोगों को सिर्फ सस्पेंड किया गया है जिन लोगों के द्वारा ड्रग बनी, गुणवत्ता चेक की गई, मानक चेक हुआ। जी हाँ, पूरे प्रदेश से हम लोगों को पूरा सपोर्ट है। जबलपुर, सागर, उज्जैन वगैरह सभी ब्रांचेस, जितनी ब्रांचेस सब हमारे सपोर्ट में खड़ी हुई हैं और पूरा देश भी, नेशनल लेवल पे भी हमारा IMA हमारे साथ खड़ा हुआ है। सभी का एक ही मांग है कि सबसे पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी को रिहा किया जाए।